राजधानी दिल्ली में गुरुवार को हुई झमाझम बारिश ने जहां लोगों को चिलचिलाती गर्मी से बड़ी राहत दी, वहीं मौसम को बेहद खुशनुमा बना दिया। दिल्ली के दिल कहे जाने वाले जनपद इलाके में बारिश के बाद सड़कें पानी से चमकती हुई नजर आई। चमचमाती सड़कों के बीच से गुजरते वाहन चालकों और राहगीरों के लिए यह सफर थकाऊ होने के बजाय एक खूबसूरत अनुभव बन गया। हालांकि कुछ जगहों पर रफ्तार थोड़ी थमी, लेकिन सुहाने मौसम और ठंडी हवाओं ने लोगों के चेहरों पर मुस्कान बिखेर दी। मौसम विभाग के अनुसार आने वाले 1-2 दिनों तक ऐसा ही रुख बने रहने की उम्मीद है।